पुराना पंखा लेके आए और नया पंखा ले जाएं। किसी होता है किसी बैटरी के साथ चलाना चाहें, डायरेक्ट किसी सोलर प्लेट के साथ चलाना चाहें तो चल जाएगा। आप एक 585 वाट की प्लेट लें, उसके ऊपर आप 15 से 20 पंखे चला सकते हैं। मेन जो ब्रांड है वो एसके फैन है, उसके बाद तमूर फैन है और सुपर एशिया, जीएफसी है, ब्लेज के हम डिस्ट्रीब्यूटर हैं। उसके बाद रॉयल फैन डील करते हैं, ये ड्रीम फैन डील करते हैं, मतलब कि हर ब्रांड हम डील करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यू इंफॉर्मेशन टीवी के साथ में आपका खादम आपका मेजबान उमैर अली। नाजरीन, आज हम मौजूद है लाहौर में एक ऐसे गोदाम पर जहां पर आपको पता है कि अक्सर बात लोग कहते हैं जी गर्मी आ चुकी है और ठंडी हवा लेने को हमारा दिल करता है, तो भाईजान एसी लगवाने की जरूरत नहीं है आपको। अब पाकिस्तान में पहली बार सोलर पे चलने वाला, और इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं तो गाड़ी की बैटरी पे चलने वाले आपको पंखे मिलने जा रहे हैं, वो भी होलसेल नहीं सुपर होलसेल रेट पर। अगर आपने एक पीस भी मंगवाना है तो वो भी मिलेगा। अगर आप ब्रांड की बात की जाए तो कौन कौन सा ब्रांड मिलेगा? जीएफसी आपको मिलेगा, इसके अलावा एसके मिलेगा, सुपर एशिया मिलेगा, तैमूर मिलेगा, और इसके अलावा जितने भी ड्रीम हो गया, यानी कि अगर मैं बात करूं पाकिस्तान के जितने भी नावर बड़े बड़े ब्रांड हैं वो आपको इस गोदाम से मिलने जा रहे हैं, वो भी सुपर होलसेल रेट पर। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो में आपको बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। अगर आप नया घर तैयार कर रहे हैं, अगर आप कह रहे हैं कि अमेजिंग और इंटरेस्टिंग और आउट क्लास किस्म के आपको पंखे चाहिए, फैन चाहिए, तो आप देख सकते हैं मेरी बैक साइड पे बड़े ही जबरदस्त डिजाइन 2024 के आ चुके हैं। ये कलेक्शन 2024 की है तमाम की तमाम। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। आज की वीडियो में आपका बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं तो जो लोग इंस्टॉलमेंट में काम करते हैं वो भी इस डीलर से यहां से पंखे लेके आगे जाके इंस्टॉलमेंट पे देते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। इससे ये फायदा होगा कि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक आसानी पहुंच सकेगी। तो मिलते हैं इस गोदाम के ओनर से जनाब, और बाकी की रहनुमाई लेते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान कैसी है तबीयत? ठीक है आपकी? शुक्र है भाई। फर्स्ट ऑफ ऑल जी आपका शुक्रिया, हमारे चैनल पर ये पंखों के हवाले से पहली वीडियो है। उम्मीद करते हैं कि जो वीडियो में आप रेट देंगे लोग उसको समझेंगे, सोचेंगे और आपसे राब्ता भी जरूर करेंगे। जी भाई, जो रेट मैं दूंगा वीडियो में वही रेट जो कस्टमर आएगा उसी रेट पे दूंगा। अच्छा, जो वीडियो में बोलेंगे वही कस्टमर को आप ऑन द फेस देंगे। इन केस अगर कोई नहीं आता, ऑनलाइन अगर मंगवाना चाहता है, ऑनलाइन कहेंगे तो हम आपको ऑनलाइन भी डिलीवर कर देंगे। ठीक हो गया। अच्छा आदमी, हमें ये बताएं कि ये जो अदारा आप चला रहे हैं कितना अरसा हो गया आपको? ये हमारा जो तजुर्बा है 7 साल हो गया हमें ये काम करते हुए। इसी जगह पे बैठे हुए हैं आप? इसी जगह पे बैठे भी। तो ये पहली दुकान है, ठीक है, तीसरी दुकान है, हमारी 2 दुकानें बिल्कुल सामने हैं और 8 साल हो गया वहाँ पे बैठे हुए। यानी कि 3 ब्रांचेज है हमारी? 3 ब्रांचेज हैं लाहौर। ठीक है, किस किस ब्रांड को डील कर रहे हैं? सर हमारा मेन जो ब्रांड है वो एसके फैन है, उसके बाद तमूर फैन है और सुपर एशिया, जीएफसी है, ब्लेज के हम डिस्ट्रीब्यूटर हैं। उसके बाद रॉयल फैन डील करते हैं, ये ड्रीम फैन डील करते हैं, मतलब कि हर ब्रांड हम डील करते हैं। इनकी डीलरशिप आपके पास है? डीलरशिप हमारे पास एसके की है, सुपर एशिया की है, जीएफसी की और तमूर की डीलरशिप है हमारे पास। जबरदस्त होगा। अगर फैन की बात कीजिए तो वारंटी क्या होगी? वारंटी लाइफ टाइम गारंटी में देंगे हम। लोग आजकल धोखा फ्रॉड करते हैं। धोखा फ्रॉड वाला काम नहीं है भाई, धोखे वाला जो वीडियो पे मैं कहूंगा वही लिख के भी दूंगा आपको। नहीं, लोग करते हैं लाइफ टाइम से वो भी बता, लाइफ टाइम से मुराद ये है कि 3 साल तक हम बिल्कुल फ्री चेंज करके देंगे पंखा। 3 साल बाद कंपनी सर्विस चार्जेस होते हैं, वो हम 25% चार्जेस देंगे। जबरदस्त हो गया। अच्छा, एक ऑफर आपने निकाली है, पुराना पंखा दे और पुराना पंखा लेके आए और नया पंखा ले जाए। इसमें क्या हिकमत है? इसमें यह है कि जो पुराना पंखा अगर आपका कॉपर का पंखा हुआ तो वो हम आपसे 2500 या 2200 रुपए का लेंगे, ठीक है, और जो न्यू पंखा लेंगे उसमें से वो कट कर देंगे। अच्छा, उसके बाद अगर वो सिल्वर का पंखा हुआ तो वो हम आपसे 1000-1200 रुपए में लेंगे, वो भी उसमें से माइनस हो जाएगा जो न्यू पंखा लेंगे। यानी कि अगर कोई बंदा 10 साल एक पंखा घर में चलाता है, 10 साल की बजाय 50 साल पुराना पंखा है, जो अच्छा, हाँ जी, जो मर्जी पुराना पंखा पड़ा हुआ है, वापस ले, चाहे वो मुर्दा हालत में, जैसे मर्जी हालत में है, बंद है, चलता है, जो मर्जी है, ठीक है, वो आपके पास ले आप नया पंखा दे देंगे। जी बिल्कुल, जबरदस्त हो गया। तो मैं कहता हूँ फिर वीडियो का आगाज करें। सबसे पहले आप कौन सी पंखा? सबसे पहले हमारे पास सबसे कम रेंज में जो पंखा है वो 4000 रुपए का पंखा है। ये एलजी फैन है और एयर प्रिंस के नाम से है। अच्छा जी, ये बाद हमारे पास के नाम से है? नहीं, एलजी फैन। अच्छा, एलजी फैन है। हाँ जी, एलजी और एयर प्रिंस के साथ नाम से। ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आ जाए ड्रीम फैन, इसकी 5 साल गारंटी है। ये भी क्वालिटी बहुत अच्छी क्वालिटी है। इसमें एसीडीसी पंखा भी मिलेगा और इसमें आपको सादा पंखा भी मिलेगा जो आम पंखे चलते हैं। ठीक हो गया। उसमें से ये सारे ब्रांड, ये सारी जो मॉडल ड्रीम के हैं, ये वाले सारे मॉडल ड्रीम के, ये सारे। अच्छा, ये सारे ड्रीम के हैं, सारे मॉडल ड्रीम के हैं। रेट्स की बात कीजिए तो इसका क्या रेट? कम से कम इसका जो 6000 रुपए से स्टार्ट होता है, ठीक है, और यहाँ तक ये 9500 तक रेट है। प्योर कॉपर में होगा? प्योर कॉपर में होगा। ये 4 मॉडल जो ऊपर वाला ये मेन ये प्योर कॉपर में है, ठीक है, नीचे चाइना कॉपर में पंखे। अच्छा, ये चाइना कॉपर में। वारंटी इनकी भी है? वारंटी इनकी भी 5 साल है, इनकी भी 5 साल है। ठीक हो गया जी, ये तो हो गया ड्रीम। इसके बाद आ जाता है रॉयल फैन। रॉयल फैन जो हर घर की जरूरत है।
बड़े बड़े आप जी, जी। जितने भी अपार्टमेंट देख लें वहां पर इसी तरह के जो ये ब्रांड रॉयल ज्यादातर जी। चलता है, लेकिन हर घर की जरूरत है, वो मुख्तलिफ कोई ले सकता ब्रांड, जिसको जो पसंद है वो लेता है। जी बिल्कुल। अच्छा, जिसको जो चीज़ पसंद है वो हमें वो व्हाट्सएप पे मैसेज करे और जो तस्वीर भेजेगा वही पंखा हम आपको डिलीवर करेंगे। ठीक है। और इनकी क्या कीमत है? इनकी मुख्तलिफ प्राइस में ACDC भी है और आजकल तो सबसे ज्यादा ट्रेंड चल रहा है वो 30 वाट में चल रहा है इन्वर्टर फैन ठीक और ACDC। आम पंखा जो सादा पंखा वो डीसी क्या क्या मतलब है इसमें, थोड़ा सा हमारे ACDC audience को ये है कि बताएं। अगर AC होता है और 220 बावड़ा पे चलाने के लिए, DC होता है किसी बैटरी के साथ चलाना चाहें, डायरेक्ट किसी सोलर प्लेट के साथ चलाना चाहें तो चल जाएगा। आप एक 585 वाट की प्लेट लें, उसके ऊपर आप 15 से 20 पंखे चला सकते हैं easily। अच्छा, और जो ये बैटरी है? बैटरी है वो बैटरी के एम्पेयर के हिसाब से है, छोटी सी बैटरी लेंगे उसके ऊपर 2 पंखे चल जाएंगे। आजकल इतना वो कम एनर्जी वाले पंखे आए हुए हैं। यानी कि 30 वाट वाला, 30 वाट पे चलने वाला 30 वाट वाला जो बैटरी पे नहीं चलेगा, जो ACDC होगा, जो DC होगा पंखा वो बैटरी पे चलेगा। वो चलेगा, वो भी आपके पास? डायरेक्ट कनेक्शन जो करना हो बैटरी के साथ, फिर अगर कंट्रोलर लगा हुआ फिर जो सा मर्जी पंखा चला सकते वो भी आपके पास? जी, वो भी मिल जाएंगे। ठीक है। ये आ जाती है, ये ब्लेज फैन है, ये भी लाहौर फैन के मॉडल के पंखे हैं, ये सबसे हाई क्वालिटी में ये फैन है, ये ACDC फैन है। ठीक है। ACDC में ये मॉडल जो है ये 13,800 रुपए का। अच्छा, ये वाला मॉडल जो है ये 10,500 रुपए का। ठीक है। उसके बाद ये भी 10,500 रुपए में मॉडल है। ठीक है। उसके बाद ये वाला मॉडल 9,500 रुपए में ACDC फैन है ये। ठीक है। ये 35 से 45 वाट होगा। जबरदस्त हो गया। कलर इसके 2 हैं? जी, इसका 3 कलर है। अच्छा, ये 3 कलर हैं? 3 कलर इसी में है और 3 कलर इसमें है और इसमें भी 3 कलर है। ठीक ये हो गया। ACDC में। ACDC अगर सादा लेना चाहिए तो जो सा मर्जी पे कलर आप ले सकते हैं। ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आ जाता है GFC फैन। ये सबसे ज्यादा बिकने वाला पंखा है और इसकी गारंटी भी सबसे ज्यादा, पाकिस्तान में रीसेल वैल्यू भी सबसे ज्यादा इसी की है। इसी में ही 30 वाट का भी पंखा है, इसी में ACDC फैन है, 45 से 60 वाट का पंखा होता है। अच्छा, इसी में सादा फैन भी है। सबसे ज्यादा इसकी सेल जो अभी 30 वाट की जा रही है और ACDC फैन की जा रही है। ठीक है। इसका कम से कम रेट क्या है? इसका कम से कम रेट जो है 8500 रुपए है। वो ये मॉडल है, ये 85 मॉडल है इसे बोलते हैं। ये 8500 रुपए में मिलेगा ACDC फैन में। और ये वाला अगर ये लेंगे तो ये 9,500 रुपए में मिलेगा ACDC। अगर इसी में आप 30 वाट में लेंगे तो वो आपको मिलेगा 11,500 रुपए का। जबरदस्त हो गया। यही वो पंखे हैं जो इंस्टॉलमेंट पे लोग 15 से 18 हजार में सेल करते हैं। ऐसे ही है। 50% से भी ज्यादा मार्जिन लेते हैं। तो खुदा के लिए ऐसे लोगों से बचें। अगर आपने लेनी है तो चंद पैसे मजीद इकट्ठे कर लें और कैश पे लें, ना कि इंस्टॉलमेंट पे। लोगों से बचें वो जो धोखा फ्रॉड कर रहे हैं। बिल्कुल। और वो तो ब्रांड के नाम पे लूट रहे हैं लोगों को। इसी में आपको 30 वाट के सारे मैं पंखे दिखाता हूँ। ये सारा हमारा 30 वाट में सेक्शन लगा हुआ सारा पूरा। ये सारे 30 वाट में पंखे हैं। ये कैमरामैन जरा आगे आगे दिखाए जी। ये तैमूर के नाम से ये 30 वाट के तमाम, ये तैमूर भी है, इसमें GFC भी है और सुपर एशिया भी है। ये सारे मुख्तलिफ है, सारे वाट में है। सारे यानी कि मिक्स अप पड़े हुए हैं। जी। 30 वाट पे चलने वाला ये पंखा है व्यूअर्स। अगर ये 24 घंटे पंखा चलेगा तो ये एक दिन में 1.5 यूनिट लेगा और एक महीने की एवरेज निकाले तो ये 45 यूनिट लेगा एक महीने में। यानी कि अगर मैं बात करूं 24 घंटे अगर ये पंखा चलता है तो मुसलसल लगातार 24 घंटे चलता है तो ये 1.5 यूनिट लेगा। 1.5 यूनिट का मतलब 45 यूनिट लेगा। 1.5 यूनिट का मतलब खर्चा कितना हो गया? खर्चा 70 रुपए यूनिट है और ये 105 रुपए खर्चा है। अच्छा, यानी कि 24 घंटे पंखा चलाएं और बिल आपने सिर्फ 105 रुपए देना है। ऐसे ही है? ऐसे बिल्कुल ऐसे। जबरदस्त। अच्छा, इनके साथ साथ कौन और इसके साथ साथ मैं एक और चीज आपको बता दूं। अगर हमारे पास जो पुराने पंखे हैं वो पुराने पंखे होते हैं 80 से 90 वाट के होते हैं। वो यूनिट लेती हैं 3 से 3.5 यूनिट लेती हैं एक दिन में। अगर उसकी महीने की एवरेज निकाले तो उसका वो 100 यूनिट बनता है। जबरदस्त। ये 30 वाट के जो हैं ये महीने के 45 यूनिट बनते हैं। मतलब कि आपका 60% आपका फायदा। ठीक है। और ये जो बैग पे बने हुए हैं पंखे, ये 5 पट में है, ये भी सारे इन्वर्टर हैं। अच्छा, ये भी इन्वर्टर है? इसमें ये SK का मॉडल है, ये भी SK का मॉडल है। ठीक है। उसके बाद हमारे ऊपर ये डेमो एक लगाया हुआ है, ये पंखा ये भी इन्वर्टर है, ये 30 वाट। जबरदस्त हो गया जी। इन्वर्टर है ये वाला भी, आप देख सकते हैं डिस्प्ले में बड़ी अमेजिंग आइटम उन्होंने लगा दी है। अच्छा, हमारे पे ये इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। उसके बाद हमारे पास पेडेस्टल फैन है। पेडेस्टल में ये SK का ये मॉडल है। ये मॉडल है, ये सादा है, ये 150 वाट का पंखा है ये। ठीक है। ये सबसे हैवी गेज में है और 28 वाट का, ये 28 किलो का पंखा है ये वाला मिलेगा आपको 15,500 रुपए में। 28 किलो का इसका वेट है? 28 किलो वेट है। उसके बाद ये पानी वाला फैन है। पानी वाला फैन? जी। ये क्या? ये ठंडा AC वाली हवा देता है? AC वाली हवा देगा ये वाला। ठीक है। ये चेक करें जी, इसके अंदर पानी भी है और ये इसकी थ्रो भी मेरे ख्याल में अच्छी खासी होगी। जी बिल्कुल ऐसी है। सुपर एशिया का मॉडल है। सुपर एशिया का भी है और GFC में भी है। रेट्स इसका क्या है? रेट इसका भाई 23,500 रुपए में है।
ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक तमूर फैन है, वो भी इन्वर्टर फैन में आया हुआ, पेडेस्टल फैन। अच्छा, इन्वर्टर में? ये भी इन्वर्टर में आया हुआ, स्टैंड वाला पंखा इन्वर्टर में आ गया। पंखा इन्वर्टर में, जबरदस्त। इसके ये 90 वाट में लेगा ये। वैसे यहाँ पंखा जो है वो 150 वाट का, ये 90 वाट का मिलेगा आपको। ठीक हो गया। इसकी क्या कीमत है? इसकी कीमत जो है भाई ये 14,800 रेट है, लेकिन आपको मिलेगा 14,200 रुपए में। ठीक हो गया। अच्छा हमाद भाई, हमें ये बता दें कि जो रेट्स आप दे रहे हैं आपका और मार्केट का रेट्स का फर्क तो नहीं होगा? जी बिल्कुल नहीं होगा हमारा रेट। अगर आप लाहौर के किसी कोने में बैठे हुए हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, आपको वहाँ पे डिलीवर भी कर दीजिएगा। इलेक्ट्रिशियन की सहूलत भी मौजूद है, घर बैठे हर चीज आपको अवेलेबल होगी। लाहौर में किसी भी कोने में? सिर्फ लाहौर के अंदर। ठीक है। अगर कोई लाहौर के बाहर मंगवाना चाहता है? लाहौर से बाहर मंगवाना चाहता है, उसके लिए ये कार्गो होगी। ठीक है। उसके पेमेंट का क्या शेड्यूल है? एडवांस पेमेंट है? एडवांस पेमेंट है। ठीक है। जितने पीस चाहिए मिल जाएंगे? जी बिल्कुल। और उसमें ये भी है कि लाहौर में भी जो बैठे हुए जो ऑर्डर देंगे, पहले पेमेंट भेजेंगे, फिर हम अपना इलेक्ट्रिशियन भेजेंगे। ठीक है। उसके साथ जो पंखे साथ हैं वो भी 7 पंखे देके वो लगा के दे के आएगा आपको। अच्छा, इन केस अगर कोई दुकानदार आपसे राब्ता करता है कि मैंने क्वांटिटी ज्यादा उठानी है, जी, तो रेट हम आपको अच्छा डिस्काउंट दे देंगे। अच्छा, जो रेट आपने दिए इनसे मुनासिब कर दूंगा। ठीक हो गया जी। उसके बाद हमारे पास ये एसके के मॉडल आ जाते हैं। ठीक है जी। ये देखें जी, अब लास्ट में एसके का आपको मॉडल दिखाया जा रहा है। आगे दिखाए जरा, तमाम के तमाम मॉडल दिखाए। यहाँ से एसके का स्टार्ट होता है, एक से बढ़कर एक मॉडल है ये वाले, और डिजाइनिंग भी सारी की सारी बड़े बड़े रूम्स में और घरों में, टीवी लॉन्च में लगने वाले ये फैन है कि जो भी देखे तारीफ करे कि वाकई कोई पंखा घर में लगवाया है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल जी। अच्छा अमाद भाई, इनके क्या रेट से? एसके रेट भाई ये इन्वर्टर में ये 81 मॉडल है, ये एसके का ये मिलेगा आपको 10,500 में। ठीक है। लेकिन आपके चैनल की तो से आपको ये मैं डिस्काउंट दूंगा पूरे 10,000 रुपए में, यानी कि 10,000 रुपए में 10,000 में। ये वाला 12,500 का, ये मैं 12,000 रुपए का दूंगा। ठीक है। ये 14,800 रुपए का रेट है, इसका 14,200 रुपए में डिस्काउंट करूंगा सिर्फ आपके चैनल की वजह से। जबरदस्त हो गया। यानी कि ये जितने भी डिजाइनिंग, ये जितने भी डिजाइनिंग है, ये 4 जो डिजाइन है इनके सेम रेट है, ये 4 के सेम रेट है। जो मैंने 12,000 बताया है, इसके भी 4 के सेम रेट है। ठीक है। और ये फैंसी किस्म का जो नजर आ जाता है सुपर एशिया में, ये सारे सुपर एशिया, ये सुपर एशिया के हैं। ठीक है। इसमें भी ये 3 मॉडल जो है इन्वर्टर में है, इसमें 2 मॉडल ये इन्वर्टर में है। ठीक है। ये वाला मिलेगा 10,500 रुपए में, लेकिन मैं डिस्काउंट में ये दूंगा 9,800 रुपए में। जबरदस्त। 700 रुपए डिस्काउंट दूंगा। और ये वाले ये 9,800 रेट है, ये 9,000 रुपए में दूंगा। जबरदस्त होगा। यानी कि तमाम के तमाम ब्रांड। इसके अलावा हमारे पास जो है ये ब्रैकेट फैन आ जाते हैं, ब्रैकेट फैन के साथ ये दिखाएं जी। ठीक है। पंखों की तमाम वैरायटी आपको मौजूद हो, एक छत के नीचे तमाम वैरायटी मिल जाएगी। जबरदस्त हो गया। ठीक हो गया। दादी ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगी। तो जाते जाते हमाद भाई से पूछते हैं कि भाईजान अगर कोई फिजिकली यहाँ पे विजिट करना चाहता है जी जी, तो वो कहाँ पर आए? वो फिरोजपुर रोड मदंग चुंगी करतबा चौक में आके रब्ता करें, यहीं पे हमारी दुकान है और यही आपका गोदाम है। ठीक हो गया जी। नाज़रीन ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगी। अगर आपके घर में पुराने पंखे हैं तो उससे जान छुड़वाएं, यहाँ पर लेकर आए। अगर इलेक्ट्रिशियन नहीं मंगवाना चाहते तो यहाँ पर उसको साथ लेके आए, यहाँ से आप नया पंखा लेकर जाएं। आपका भी फायदा और दुकानदार का भी फायदा कि पुराने रेट पर नया पंखा आपको मिल जाएगा। ऐसे ही है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद है, इसको शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर इतना कीजिएगा कि शेयर को भी चक्कर आ जाए। हमें इजाजत, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।